दोस्तों यहाँ इस लड़की को पुलिस वाले पकड़ लेते हैं। तभी दूसरा पुलिस वाला अपने पैरों में चाबी लगा कर देता है और भाग जाने को कहता है। तभी वह लड़की अपनी हाथ कड़ी खोलकर भाग जाती है। भी दूसरा पुलिस वाला पूछता है कहाँ गई लड़की, तो दूसरा पुलिस वाला कहता मुझे नहीं पता। वो लड़की अपने बॉयफ्रेंड के पास चली जाती है और कहती उस पुलिस वाले ने छोड़ क्यों दिया मुझे। तभी उसका बॉयफ्रेंड बताता उसको मैंने रिश्वत दी थी। तभी वह पुलिस वाले वहाँ पे आ जाते हैं। आगे क्या हुआ जानने से पहले चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए। उन दोनों पकड़ लेते उन लोगों को बताते हैं कि तुम दोनों को पकड़ने के लिए ही यह प्लान बनाया गया था। फिर दोनों को जेल में डाला जाता है।